दोस्तों आज हम बात करेंगे दुनिया की 7 ऐसी बाइक्स के बारे में जो दुनिया की सबसे बड़ी बाइक्स हैं। इन बाइक्स को देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। हार्चर बाइक। दोस्तों इस बाइक को देखकर हर कोई डर जाएगा क्योंकि इस बाइक की शक्ल ही किसी मॉन्स्टर जैसी है। इसके अंदर एक पावरफुल टैंक इंजन लगाया गया है। ये 33 किलोमीटर फी घंटे के हिसाब से चल सकती है। ये वाहद बाइक है जो सिर्फ टैंक इंजन से ही चलती है। इसको बनाने के लिए तकरीबन 1 साल लग गया। इसके ऊपर जो भी बैठता है उसको हर चीज़ छोटी नज़र आती है। बिगेस्ट बाइक। दोस्तों इस बाइक को 2014 में बनाया गया था जो दुनिया की सबसे बड़ी बाइक है। इस बाइक की लंबाई 10 मीटर से भी ज़्यादा है। इसके ऊपर चढ़ने के लिए आपको सीढ़ियों की मदद लेनी होगी। इस बाइक में एक पावरफुल इंजन लगाया गया है। अगर इस बाइक का टायर पंचर हो जाए तो फिर आपको बुलडोज़र की मदद लेनी होगी। ड्रीम बिग बाइक। इस बाइक का वज़न तकरीबन 3000 किलो से भी ज़्यादा है। इसकी ऊंचाई 20 फीट है। इसको बनाने वाले इंसान ने तकरीबन इस बाइक पर 2 करोड़ रुपए खर्च कर दिए ताकि वो अपनी बाइक को दुनिया की सबसे बड़ी बाइक बना सके। इस बाइक के साथ सेल्फी लेने के लिए काफ़ी लोगों की भीड़ लग जाती है। बिग 2 बाइक। इसको देखकर ही ऐसा लगता है जैसे ये दुनिया की सबसे बड़ी बाइक हो। इस बाइक का नाम वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज है जो 7.5 फीट लंबी है। इसको आप 62 पर सेकंड फी घंटे के हिसाब से चला सकते हो। अगर इस बाइक के वज़न की बात की जाए इसका वज़न 3600 पाउंड से भी ज़्यादा है। गन बस बाइक। दोस्तों इस बाइक की शक्ल पुरानी मोटर बाइक से काफ़ी मिलती है, लेकिन जब इसको करीब से देखो तो ये किसी मॉन्स्टर से कम नहीं लगती। इस बाइक के अंदर 2 पावरफुल सिलेंडर लगे हुए हैं। इस बाइक को ख़रीदने के लिए आपको 2 करोड़ 50 लाख रुपए खर्च करने होंगे। मॉन्स्टर बाइक। दुनिया की सबसे बड़ी बाइक। इसको ऑस्ट्रेलिया में बनाया गया था। इसकी ऊंचाई 30 फीट से भी ज़्यादा है। इस बाइक को पब्लिक रोड पर नहीं चलाया जा सकता। अगर कोई भी चीज़ या कार गलती से इस बाइक के सामने आ जाए तो ये बाइक 1 मिनट में इसके चिथड़े उड़ाकर आगे निकल जाएगी। इस बाइक को आप दुनिया की ख़तरनाक बाइक भी कह सकते हो। सिलेंडर बाइक। दोस्तों इस बाइक का इंजन सबसे अनोखा इंजन है। इस इंजन को बनाने के लिए 3 साल लग गए। इस बाइक का मालिक अपनी बाइक को दुनिया की सबसे अनोखी बाइक बनाना चाहता था और उसने ये कर दिखाया। लोग इस बाइक को बेहद पसंद भी करते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक करना मत भूलें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे।